किसान मजदूर नौजवान कामगारों की आवाज आदरणीय चौधरी जयंत सिंह का 43वां जन्मदिन मनाया गया बड़ी धूमधाम से। गोवर्धन विधानसभा खुंटेल पट्टी के बड़े गांव मगोरा में सौर समाज के मध्य पहुंचकर पूर्व अध्यक्ष जिला पंचायत चौधरी अनूप सिंह के नेतृत्व में बड़ी धूमधाम से मिष्ठान वितरण कर मनाया गया। मगोरा व आसपास की सादरीय व समाज सर ने किसान नेता आदरणीय चौधरी जयंत सिंह की लंबी आयु की कामना करते हुए उनके राजनीतिक उज्जवल भविष्य की एक स्वर में भी कामना की। गोवर्धन महाराज ने कहा कि राष्ट्रीय लोकदल को मजबूत करने का संकल्प लिया गया। जन्मदिन के मौके पर मानपाल सिंह, गुड्डू प्रधान, चंद्रभान नेता, सज्जन सिंह, विकास कुंतल आदि लोग मौजूद रहे। जेल में बंद करे, ये कोई अलग से काम नहीं किया। अलग से कोई काम किया हो तो आप बताइए, अलग से कोई धारा बनाई हो। अब गृह मंत्री हैं, उनके बेटे ने किसानों को, निर्दोष किसानों को जो रास्ते में चल रहे हैं, आपने वीडियो क्लिप देखी होंगी, उनको गाड़ी चढ़ा के कुचल के मार दिया। ऐसे हत्यारों को सरकार में शामिल करके क्या साबित करना चाहते हैं? यही है कि ये किसानों के विरोधी हैं, ये इनके अंदर कोई संवेदनशील नहीं है किसानों और जनता के प्रति। ये अपना आनंद ले रहे हैं, सत्ता का लाभ उठा रहे हैं। कृषि कानून जो वापस लिया है इस सरकार ने, उससे किसानों को क्या अहमियत मिल रही है? किसानों के प्रति जगह है? नहीं, कृषि कानून तब लिया, 1 साल तक 700 कुछ हमारे किसान शहीद हो गए और वो कृषि कानून गलत बना था, उसको पहले ही दिन ही वापस लेना था, वो नहीं लिया। 1 साल के संघर्ष के बाद में किसान 700 किसान शहीद हुए, कितना लोगों की हानि हुई, जन हानि हुई, धन हानि हुई।